नमस्कार दोस्तों, मैं प्रदीप शर्मा। दोस्तों, मैं काफ़ी दिन से जो है सर्दी से परेशान था। बहुत ही ज़्यादा सर्दी हो गई थी मुझे। और सलंग 20-25 दिन से जैसे ही मैं सुबह उठ रहा था मुझे बहुत ही ज़्यादा छींकें आ रही थी और मैं उस वजह से परेशान हो गया था। लेकिन लास्ट जो 3 दिन है इसमें मेरी हालत बहुत ख़राब हो गई थी। मुझे सुबह उठते ही 20 से 25 सलंग छींकें आ रही थी। इसके अलावा जो है मुझे रनिंग नोज बहुत ज़्यादा था और जो है मुझे ऐसा लग रहा कि बुखार भी आने वाला है। आंखें मेरी भारी भारी रहने लग गई थी और रनिंग नोज इतना ज़्यादा था कि मेरा जो आधा रुमाल है वो पूरा गीला हो जा रहा था। इसके अलावा जब रनिंग नोज को कंट्रोल रनिंग नोज को जब कंट्रोल करने जाते हैं तो उस समय ऐसे तेज सांस लेने पड़े। उसकी वजह से क्या कि मेरे को यहाँ पे सिर में भी दर्द हो रहा था रनिंग नोज को कंट्रोल करने की वजह से और बहुत ज़्यादा छींकों की वजह से। तो इस टाइम पे फिर मैंने सोचा कि अभी क्या करना चाहिए। तो उसके लिए मैंने मुंबई से मिलन कापड़िया जी जो है उनसे मैंने संपर्क किया। उन्होंने मुझे रिबाउंड पैचेस यूज़ करने की सलाह दी और उन्होंने मुझे स्पेशल मेरिडियन पॉइंट मुझे बताए। 2 मुझे कॉलर बोन पे बताए और 2 गर्दन पे पीछे की तरफ मुझे मेरिडियन पॉइंट बताए। और उन्होंने मुझे जो गाइडेंस दिया उसके अनुसार मैंने पैचेस लगाए और उस वजह से क्या कि मुझे काफ़ी आराम हो गया। और जो है मेरी छींक कंट्रोल में हो चुकी है। मतलब छींक आज बहुत ज़्यादा कंट्रोल में है। और जो है मुझे आज जो है पैचेस सही जगह लगाने की वजह से पसीना भी आया। और ये सब जो इफेक्ट हुआ पैचेस का, जो मिलन जी ने सही मेरिडियन पॉइंट बताया, इस वजह से हुआ क्योंकि उन्होंने मुझे सही मेरिडियन पॉइंट बताया, मुझे स्पेशल मेरिडियन पॉइंट बताया जिससे कि मुझे जल्दी से जल्दी आराम हो। तो इस वजह से मुझे जो है सर्दी में भी आराम हो गया और मुझे पसीना भी आया। और मैं मिलन जी को तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझे इतने अच्छे मेरिडियन पॉइंट बताए। और मैं WNT कंपनी को भी धन्यवाद अदा करता हूँ, उन्होंने इतना अच्छा प्रोडक्ट बनाया। थैंक यू WNT, थैंक यू मिलन जी।